पेशेंट का बीपी गिर रहा है लेकिन फिर भी उसका जीवीपी रेस्ड है, ये कैसे हो सकता है? हेलो, माय नेम इज डॉक्टर आयुष अग्नेचा एंड करंटली आई एम मेडिसिन जूनियर रेजिडेंट एंड वेलकम टू द अनदर पार्ट ऑफ मेडिसिन बेसिक्स। कार्डियक टेम्पोनाड के अंदर पेरिकार्डियल सैक के अंदर फ्लूइड भर जाता है और ये फ्लूइड हार्ट को कंप्रेस करता है, स्पेशली राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल को। राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के कंप्रेस होने की वजह से एक फिलिंग डिफेक्ट क्रिएट होता है, जिस वजह से वीनस रिटर्न राइट वेंट्रिकल के अंदर फिल नहीं हो पाता। एज रिजल्ट जेवीपी रेज्ड हो जाती है एंड द जेवीपी रेज होना इज इक्वल टू राइट हार्ट फेलियर। याद रखो, हाइपरटेंशन के साथ अगर तुम्हें जेवीपी रेज मिल रही है, थिंक ऑफ कार्डियक टेम्पोनाड एंड कार्डियो टेम्पोनाड वी लर्न द एक्स्ट्रा, that is muffled heart sound, JVP raise and hypotension. That's all.